हे भगवान, मेरी मदद करो। अगर आज मैं चुप रही और इसकी मदद ना कर सकी तो मेरा ज़मीर मुझे कभी माफ नहीं करेगा। भगवान, कुछ ऐसा करो जिससे मैं इसकी मदद कर सकूं। इतना कहकर रानो चिड़िया अपने छोटे से पंख फैलाती है, उन लहरों की ओर उड़ने लगती है। रानो चिड़िया को काफी डर लग रहा था, लेकिन वो हार नहीं मानती। वो अपने पंजों में उस चूहे को पकड़ लेती है और उसे लेकर एक सूखी जगह पर आ जाती है। बेचारा छोटा सा चूहे का बच्चा वो कांप रहा था। आपने मेरी जान बचाई, लेकिन आप खुद क्यों भीग गई? इतने बड़े बड़े जानवर सब देख रहे थे, लेकिन आप इतनी छोटी हो, फिर भी मेरी जान बचाई। आज मैं मर जाता। छोटे बच्चे, किसी की जान बचाने से बड़ी कोई पूजा नहीं होती, और अगर मेरे भीगने से किसी का जीवन बच जाए तो मैं खुद को हर दिन भिगाने के लिए तैयार हूँ। इतना सुनकर जंगल के सभी पक्षी बहुत खुश हो जाते हैं और रानो चिड़िया की जंगल के पक्षियों में इज्जत बहुत बढ़ जाती है। अब वो अकेली नहीं थी, हर जानवर उसका अपना बन गया था। और फिर रानो चिड़िया उस छोटे से चूहे के बच्चे को लेकर अपने घोंसले की ओर आ जाती है। रानो चिड़िया का घोंसला छोटा था, लेकिन उस बच्चे के लिए काफी था। बेटा, तुम्हारी माँ कहाँ रहती है? बताओ, मैं तुम्हें तुम्हारी माँ तक कैसे पहुँचा सकती हूँ? तुम्हारी माँ तुम्हारा इंतजार कर रही होंगी। इतना सुनकर छोटे चूहे की आंखों में तो आंसू आ जाते हैं। वो जोर जोर से रोने लगता है। मेरी माँ नहीं है, मैं तो अकेला हूँ। मैं अकेला हूँ, इसीलिए तो यहाँ फंस गया था। और ऐसा कहकर वो छोटा चूहा जोर जोर से रोने लगता है। रानो चिड़िया फौरन उसे अपने पंखों में समेट लेती है। बेटा, जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है। देख, मेरा भी कोई नहीं। आज से मैं तेरा सब कुछ हूँ और तू आज से मेरे लिए मेरा सब कुछ है। मेरे बच्चे, आज से मैं तेरी माँ हूँ। ऐसे ही दिन बीतते जाते हैं। रानो चिड़िया चूहे के साथ अब बहुत खुश थी। वो उसे अपने बच्चे की तरह पाल रही थी। रानो चिड़िया जब भोजन लेने जाती तो चूहे को अपनी पीठ पर बैठाकर जाती। वो पूरे जंगल में उसे घुमाती। वो उससे बहुत प्यार करती। जंगल के पक्षी ये देखते तो सबके दिल को बहुत खुशी होती कि जंगल में एक चिड़िया है जिसका बहुत बड़ा दिल है। अरे अरे लूसी बहन, रानो ने तो ममता की मिसाल दे दी है। आज रानो से बड़ा कोई नहीं इस दुनिया में। हाँ हाँ, सच में रानो अनाथ थी। उसे न माँ का प्यार मिला, न ही बच्चों का सुख। लेकिन देखो, एक चूहा आज उसकी जिंदगी बन गया है। भगवान रानो को हमेशा खुश रखे। ऐसे ही शाम हो जाती है। शाम के वक्त एक पेड़ की डाल पर बैठी हुई रानो चिड़िया अपने बेटे चूहे से बातें कर रही थी। मेरे बच्चे, तू मेरा बेटा है। चाहे तू जन्म से मेरा ना हो, पर दिल से तू सिर्फ मेरा है। अगर अब तुझे कोई तकलीफ देगा ना तो मैं अपनी जान लुटा दूंगी बेटा, लेकिन तुझे कुछ भी नहीं होने दूंगी। जहाँ रानो चिड़िया बैठी हुई थी, वहीं सूखे पेड़ पर एक टूटा फूटा घोंसला था। उसमें जंगल के दो सबसे ज्यादा जलनखोर प्राणी रहते थे। अबे ओ गोरी, वो देख, वो सामने, वो रानो है। कालू, क्या है? कौन रानो? कैसी रानो? मैं किसी रानो वानो को नहीं जानती। अरे बोरी बेवकूफ नालायक, वही वो रानो जिसने एक चूहे को बचा लिया और जंगल उसे मसीहा समझने लगा। ये तो नाइंसाफी है यार। देख, आज वो हमारे घोंसले के कितने पास है। इतना सुनकर गोरी कौवी को तो गुस्सा आ जाता है। हाय हाय, देखो तो सही, सूखी सड़ी रानो रानी बन गई है और हम तो जैसे झाड़ू बनकर रह गए हैं इस जंगल में। ना कोई स्टेटस, ना कोई सम्मान। मुझे तो जलन हो रही है, जलन कालू। गोरी, अब मेरे दिमाग में एक आइडिया आ रहा है। मैं उस चूहे को चुरा लाता हूँ। देखते हैं फिर कैसे बनती है रानो इस जंगल की माँ। रानो चिड़िया अपने बेटे को लेकर अपने घोंसले की ओर चली जाती है। शाम हो जाती है। शाम के वक्त रानो चिड़िया अपने बेटे से खूब प्यार कर रही थी। मेरे बच्चे, तेरे आने के बाद ये घोंसला सच में घर लगने लगा है। मैंने तो जीना ही छोड़ दिया था, लेकिन अब मेरे जीने का मन करता है। अब तो मेरी हर सांस में बसा है मेरे बच्चे। वही कालू कौवा और गोरी कौवी उसे चुराने का प्लान बना रहे थे। अबे कालू, देख क्या रहा है? चलो और झपट फौरन उड़ाकर ले जाओ उसे। हो गोरी, क्यों नहीं, बस देख, अब मैं इसे पकड़ूंगा और फिर देखना कैसे मस्ती है चीख पुकार। इस जंगल में बस चीखों की आवाजें सुनाई देंगी। और फिर कालू कौवा तेजी से झपटता है और चूहे के बच्चे को उड़ाकर ले जाता है। नहीं, मेरा बेटा, कोई बचाओ। कालू, गोरी, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो?
और फिर रानो चिड़िया कालू कौवे का पीछा करती है। कालू छोड़ दो उसे, वो मेरा सब कुछ है। वो सिर्फ एक चूहा नहीं, वो मेरी जान है कालू। अबे ओ रानो, तू क्या समझती है? जंगल की मम्मा बनी घूम रही है, पूरी हीरोइन बनी पड़ी है। हम भी कोई कच्चे खिलाड़ी नहीं है। अब ये बच्चा हमारा है, जंगल के असली बॉस अब हम बनेंगे। जा जा बहन, अब अंडे दे जाकर। दूसरे के बच्चों को अपना बनाने से कोई माँ नहीं बन जाता। आई बड़ी रानो माँ बनने वाली। कौवे भैया, कवि बहन, मैं आपके आगे पर जोड़ती हूँ। मेरा बच्चा मुझे वापस कर दो। माँ बनने के लिए जन्म देना जरूरी नहीं, दिल देना पड़ता है। जैसे मैंने इसे मौत से निकाला, मैं उसे ऐसे हारने नहीं दूंगी। मेरे बच्चे को मुझे वापस कर दो। अगर हिम्मत है तो आके ले ले। आई बड़ी माँ बनने वाली। रानो चिड़िया हिम्मत करती है और कालू कौवे की आँखों पर वार करती है। कालू कौवे की आँखों पर चोट लग जाती है और वो नीचे गिर जाता है। चूहा भी नीचे गिरने वाला था, लेकिन रानो चिड़िया उसे हवा में ही पकड़ लेती है। माँ, मुझे पता था तुम मुझे बचा लोगी। ये गंदे अंकल और आंटी मुझे पकड़ कर ले जा रहे थे। माँ, मैं बहुत डर गया था। इतना कहकर छोटा चूहा अपनी माँ के पंखों के अंदर सिमट जाता है। मेरे बेटे, तो डर मत, जब तक तेरी माँ जिंदा है तुझे कुछ भी नहीं होगा। कालू कौवा तो दर्द से कर्रा रहा था, लेकिन उसे अपनी गलती का एहसास हो चुका था। एक चिड़िया ने इतने बड़े कौवे को जो हरा दिया था। कालू कौवा और गोरी कौवे रानो चिड़िया के पास आते हैं। कालू, मैं तुम पर हमला नहीं करना चाहती थी। मैं तुमसे माफी मांगती हूँ। मेरे बच्चे को कुछ मत करना। मैं तो एक छोटी सी चिड़िया हूँ, बस अपने बच्चे के साथ चैन से जीना चाहती हूँ। रानो, मैं सिर्फ जलन में अंधा हो गया था, लेकिन रानो, आज तूने माँ होने की असली मिसाल दी है। हाँ रानो, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। तू सच में इस जंगल की माँ है। और उस दिन के बाद से रानो चिड़िया को पूरा जंगल माँ कहने लगा और कालू और गौरी भी अब दूसरों की मदद करने लगे थे। इस कहानी से हमें सीख मिलती है, जो बिना स्वार्थ के प्यार करता है वही सच्चा माँ बाप होता है, और जलन करने वालों का अंत हमेशा पछतावे से ही होता है। प्यारे दोस्तों, अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी इस छोटी सी फैमिली का हिस्सा बने। आप सभी का धन्यवाद। गर्मियों